अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप सब? ठीक हैं, खैरियत से? अगर चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर भी क्लिक करें। अगर फेसबुक या टिकटॉक पे वीडियो देख रहे हैं तो आईडी को फॉलो और लाइक लाजमी कीजिएगा। बहुत ही ज़बरदस्त ह्यूमिडिफायर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मौजूद हैं। इस तरफ पीछे आप कुछ देख रहे होंगे, इस तरफ अतरियात के हमारे अल्हम्दुलिल्लाह आर्टिकल्स लगे हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ब्रांडेड लॉन्ग लास्टिंग अतर्स भी अवेलेबल हैं और बेहतरीन क्वालिटी के, सुपर क्वालिटी के अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास ह्यूमिडिफायर भी अवेलेबल हैं। तो आज एक हमें मुजफ्फरगढ़ से ऑर्डर आया, जो अमीर हमज़ा साहब ने हमें ऑर्डर दिया मुजफ्फरगढ़ से। ऑर्डर इनके ऑर्डर में शामिल है ये छोटा सा स्मॉल ह्यूमिडिफायर। बहुत ही प्यारी लुक का ये ह्यूमिडिफायर है। अभी तो स्टॉक काफ़ी कम रह गया है और इंशाल्लाह मज़ीद हम और भी स्टॉक मंगवाएंगे इसी लेवल का। बहुत ही प्यारा ह्यूमिडिफायर, हमने बहुत चलाया है ऐसे माशाल्लाह से और बहुत शहरों में भेजा है। ये इंशाल्लाह अभी मुजफ्फरगढ़ के लिए आज हम डिस्पैच करेंगे अमीर हमज़ा साहब का। इसके साथ इन्होंने चेरी अतर, इसका भी ऑर्डर दिया था 3 ml इनका। इंशाल्लाह चेरी अतर ये भी भेजेंगे अमीर हमज़ा साहब। बहुत शुक्रिया जी आपका, आपने माशाल्लाह मुजफ्फरगढ़ से हमें ऑर्डर किया और इंशाल्लाह आज ही आपका ऑर्डर डिस्पैच करेंगे। दूसरा ऑर्डर हमें अरसलान भाई ने किया। अरसलान भाई ने पिंडी घेब से हमें ऑर्डर किया और बहुत ही प्यारी लुक का ह्यूमिडिफायर, इसे कहते हैं हैवी फॉग ह्यूमिडिफायर। ये हैवी फॉग ह्यूमिडिफायर हमें अरसलान भाई ने पिंडी गेब से ऑर्डर किया। बहुत ही प्यारा ह्यूमिडिफायर है। जब ये ऑन होता है तो यहाँ पे भी लाइटिंग शो होती है, यहाँ पे वाटर लेवल शो होता है। बहुत ही ज़बरदस्त लुक का और काफ़ी पायदार चीज़ बनी है। खोल के अगर मैं आपको दिखाऊं तो काफ़ी लुक वाइज भी बहुत ज़बरदस्त है और काफ़ी मजबूत चीज़ बनी हुई है। ये ह्यूमिडिफायर अरसलान भाई ने पिंडी गेब से ऑर्डर किया। और एक और बात मैं बताऊं आपको, बहुत सारे वीडियोस देखने वाले जो हैं हमारे व्यूवर्स, वो कहते होंगे यार, जिस तरह मैंने भी कई वीडियो के कमेंट सेक्शन में देखा है, लोग कहते हैं यार इतनी वीडियो बना ली और रेट बताते हुए पता नहीं क्या होता है इन्हें, रेट क्यों नहीं बताते, वजह क्या है? यार वजह ज़्यादा तो कुछ नहीं है, छोटी सी एक वजह मैं आपको वजह बताता हूँ। वजह यह है कि देखिए अभी मैं आज वीडियो बना रहा हूँ, अपलोड करूँगा तो हो सकता है कुछ बंदे इसी महीने के अंदर ये वीडियो देखें, हो सकता है इसी साल के अंदर देखें, हो सकता है 2-3 साल बाद भी ये वीडियो अपलोड होगी तो चलती रहेगी। अब जो बंदे लेट वीडियो देखते हैं, मिसाल के तौर पर एक वीडियो हमने अपलोड की, एक बंदे ने 2 साल बाद 3 साल बाद वो वीडियो देखी। अब 3 साल बाद भी हमने जो रेट बताया होगा वो बंदा बोलेगा भी मैंने तो ये रेट सुन के आपसे रब्ता किया। अब वो रेट सुन के जब हमसे रब्ता करेगा तो हम बोलेंगे यार अभी तो रेट चेंज हो गया, तो रेट चेंज हो गया, इस तरह वो बंदा बेचारा बदजन होगा। तो ये वजह होती है रेट ना बताने की। बाकी इंशाल्लाह व्हाट्सएप नंबर वीडियो में आ जाता है, आप हमें रब्ता करें। जो मेरी ये वीडियो बन रही है आप इसका स्क्रीनशॉट मुझे सेंड करें, इंशाल्लाह मैं आपको रेट भी बता दूंगा क्या करंट रेट चल रहा है। तो बहुत ही प्यारा ये ह्यूमिडिफायर ये अरसलान भी ने पिंडी गेब से ऑर्डर किया। आपका ऑर्डर ये था मस्जिद के लिए, तो हमने डिलीवरी अपनी तरफ से फ्री अल्हम्दुलिल्लाह कर दी। हमने कहा हमारा हिस्सा भी शामिल हो जाए। ये अत्तर सबाया अत्तर है, बहुत ही प्यारा और मतलब कमाल के नोट्स का अत्तर है। ये भी मैंने गिफ्ट कर दिया, मैंने कहा चलें ये भी हमारी तरफ से हो जाएगा। बाकी भी पूरे पाकिस्तान से जो भी भाई मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, अगर आप ऑर्डर करना चाहें नीचे मेरा व्हाट्सअप आप ऑर्डर कर सकते हैं, अपना ऑर्डर बुक कराएं। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।